તો ફિલ્મ લેખક અને નિર્દેશક બન્યા અમદાવાદના મહેમાન જેમાં મોડાસાના વતની અનીસ બઝમીનો ફિલ્મ ક્ષેત્રમાં ડંકો વાગે છે ફિલ્મ ડાયરેક્ટર અને પ્રોડ્યુસર અનીસ બઝમી સાથે સંવાદ થયો લેખક અને નિર્દેશન અનીસ બઝમીએ ગુજરાત ફસ્ટ સાથે વાત કરી જેમાં ફિલ્મ લેખક અનીસ બઝમીએ ડેવિડ ધવન સાથે પણ કામ કર્યું છે એક સાથે મલ્ટી સ્ટાર કેરેક્ટર જેવી ફિલ્મોને પણ સફળતા અપાઈ છે અનીસ બઝમી પિતા સાથે ફરતા અને સાહિત્યના પુસ્તકો વાંચતા હતા ફિલ્મ લેખક અનિસ બઝમી એક સારા લેખક તરીકે પણ ઉભરી આવ્યા છે અનિસ બઝમીએ અનિલ કપૂર અક્ષયકુમાર ગોવિંદા સાથે કામ કર્યું ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીને કોમેડી ફિલ્મો આપનાર ગુજરાતના મોડાસાના અનીસ બઝમી સાથે આપણે ખાસ મુલાકાત કરીશું તેમને કોમેડી ફિલ્મો ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીને ઘણી બધી આપી છે ત્યારે તેમના જ મુખેથી આપણે જાણીએ કે આ કોમેડી ફિલ્મો આપી તેમને કેવી મજા આવી લોકોને કેટલો આનંદ મળ્યો જી સર આપનું સ્વાગતું આપને ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીમાં આટલી કોમેડી ફિલ્મો આપી શું કહેશું मैं आ, सबसे पहले तो मैं आपसे आप और सबसे सॉरी कहूँगा कि देखिए मैं गुजराती पूरी समझ लेता हूँ बिकॉज आई एम अ गुजराती आई एम फ्रॉम मोडासा बट मैं बहुत छोटा जब था तो मैं बॉम्बे चला गया था तो अभी ये लैंग्वेज मैं बहुत अच्छी तरह समझता हूँ मेरे यहाँ आना जाना भी बहुत है गांव में आज भी मेरे बहुत सारे रिश्तेदार हैं तो खास कर पहला फिल्म निर्देशक तरफ वड़िया था कि लेखक तरफ वड़िया था आप घनी बी फिल्मों लखी है तो आ तखवा प्रेरणा क्या थी मड़ी मैं राजकपूर साहब के साथ असिस्टेंट था आई एम टॉकिंग अबाउट 1977, 78 something, uh, in so, मैं हमेशा से जब साहब के साथ काम किया तो मैं बनना चाह रहा था डायरेक्टर ही लेकिन मुझे मालूम है कि यह काम बहुत मुश्किल है तो मैंने सोचा चलो कुछ फिल्में लिखता हूँ मैं लिखने की जो प्रेरणा है वो आप ये कह सकते हैं कि मेरे जो फादर हैं वो बेसिकली ही वॉज अ पोइट राइटर थे तो लिखने का जो भी थोड़ा बहुत अगर मुझे समझ आई है तो वो आप ये कह सकते हैं कि मैं ब्लड में था मेरे राइटिंग बाबत हूँ खास कहूँ कि स्वर्ग वक्त फेमस फिल्म थी बहुत प्रख्यात थी फिल्म कारण गोविंदा ने पन एक अलग थी हाइट मड़ी थी ना गोविंदा ने लगभग ए फिल्म की शुरुआत थी गोविंदा अगर ये फिल्मों अगौ फिल्मों की फ्लॉप गया था स्वर्ग थी लगभग मैं पढ़े फिल्म जो ये लीजिए मने पढ़े बहुत गमती है स्वर्ग फिल्म जो है उसने बहुत सारे लोगों के कैरियर्स बनाए थे सबसे पहले तो मेरा <laughs> लोगों को ये हो गया था कि सनी सनीट एज ए राइटर हमारे राजेश खन्ना साहब जो थे बहुत बड़े स्टार बहुत बड़े एक्टर और बहुत ही उम्दा इंसान थे और उन्हें बहुत फ़ायदा हुआ था उस फिल्म से लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया था उनका काम गोविंदा को लोगों ने इस कदर पसंद किया था कि उसके बाद मैंने और गोविंदा ने और जो उस फिल्म के डायरेक्टर थे डेविड धवन ने करीबन 10 12 15 फिल्में लिखी हैं और वो सारी सुपरहिट गई भूल बुल बुलिया वन बी के अलग है तो भूल बुल बुलिया में पूछ जी वो कैक अलग है टुकमा दर वक़्त नवी जिसटोरी हुआ है जो ना लोगों ने गमी रही है तो आ वक़्त सू न उलाउस इसमें भी भूत तो है ही है भूत तो आप बोलो या आप मंजूली का बोलो या कुछ आप हॉरर एलिमेंट बोलो जो है बट इसमें भी जो है कॉमेडी है और हॉरर और कॉमेडी का एक बहुत अच्छा मिश्रण है वो दोनों जो रस है भय के और हास्य के वो मिलने के बाद कुछ बहुत ही प्यारी चीज बनती है और वही प्यारी चीज बनाने की कोशिश की है मैंने तो खास कर कौन लोग क्या कलाकारों धमाल करता हो सेट ऊपर भी तुमने मजा करावता जाने वा कोई अनुभव हो अपना। तो आप तो सारे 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 क्योंकि मेरी फिल्म पे शूटिंग पर एक पर। पिकनिक का माहौल होता है ऐसा नहीं होता है कि हम कोई रॉकेट बना रहे हैं और एवरीबॉडी शुड बी वेरी सीरियस और एकदम काम में लगा हुआ है अभी मैंने फिल्म बनाई लास्ट पिक्चर तो उसमें इतना मज़ा हमने किया तब्बू जी थी तब्बू जी बहुत हंसती रहती थी तो बड़ा मज़ा आता है तो मुझे लगता है कि मेरी फिल्म की शूटिंग पर तो मैंने कभी बहुत टेंस माहौल देखा नहीं एंड एवरीबडी इज़ वेरी इजी सब हंस रहे हैं गा रहे हैं बातें कर रहे हैं मस्ती कर रहे हैं एंड बेसिकली मुझे अच्छा भी लगता है वही તો આ હતા આપણા આનીસ બઝમી જે ગુજરાતના મોડાસાના રહેવાસી છે મૂળ અહીંયાના છે હાલ મુંબઈ રહે છે અને તેમને ગુજરાતી ફિલ્મ હિન્દી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીને ઘણે અનેક કોમેડી ફિલ્મો આપી છે કેમેરામેન નરેશ દવે સાથે દીર્ઘાયુ વ્યાસ ગુજરાત ફર્સ્ટ અમદાવાદ